दोस्तों अभी जो वीडियो क्लिप आप देखेंगे अभी जस्ट मैंने टेस्ट किया और ये जो एक्सपेरिमेंट है ये सक्सेसफुल हुआ है, इसीलिए इस वीडियो को आप देख रहे हैं। तो जल्दी से मैं क्लिप आपको दिखा देता हूँ, तब आपको जाके समझ में आएगा। तो छोटा सा एक राइड यहाँ पे ले रहा हूँ और देखते हैं कि साउंड में कितना डिस्टरबेंस आता है। सामने मैंने यहाँ पे मोबाइल को स्टिक कर दिया है, मतलब मोबाइल हेडलाइट लगा दिया है। तो हवा के साथ कैसा ये काम कर रहा है देखते हैं। तो ज़्यादा स्पीड तो मैं यहाँ पे उठा नहीं पाऊँगा क्योंकि रोड बहुत ख़राब है यहाँ पे और बहुत लोकल एरिया है। तो देखते हैं कि कैसा ये कैप्चर करता है। फिलहाल अभी घर में जाके इसको चेक करता हूँ कि कैसे साउंड कैप्चर हो रहा है और इसके बाद मैं ऊपर का जो पोर्ट है वो उसको मैं फुल जाम कर दूंगा और देखूंगा कि कैसे साउंड रिकॉर्ड हो रहा है, हो भी रहा है या नहीं। तो पूरा दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि अगर वो पोर्ट बंद करने के बाद अगर फिर भी हवा का नॉइज़ आ रहा है तो मुझे पता चल जाएगा कि कैमरा से कुछ इंटरफेस आ रहा है। शायद कैमरा का जो माइक्रोफोन है उसका भी कुछ रोल है मे बी। तो देखते हैं। तो अभी एक छोटा सा राइड मैंने टेस्ट लिया था। स्पीड मैंने ज़्यादा उठाया नहीं था, आई थिंक हार्डली 30 उठा था। तो अभी स्पीड में थोड़ा ज़्यादा बढ़ाऊंगा और देखते हैं कैसे इसका फीडबैक आता है। तो ये रहा रोड और जैसे जैसे इसमें स्पीड उठा रहा हूँ मैं आपसे बात करूँगा और रिकॉर्ड होकर जाएगा। तो स्पीड यहाँ पे 56 किलोमीटर पर आवर में है और 59, 60, 62 में भी चल रहा है गाड़ी, ठीक है। तो अभी मैं नॉर्मली बात कर रहा हूँ, ज़्यादा मैं जोर नहीं लगा रहा हूँ वॉइस पे। तो देखते हैं अभी इस कंडीशन में कैसे एटलीस्ट इस स्पीड में मोटो व्लॉगिंग होता है, ठीक है। 80, 90 या 100 में मोटो व्लॉगिंग का करने का कोई मतलब नहीं लगता मुझे। तो फिर भी देखते हैं कि इस स्पीड में अभी तक तो एक भी क्लिप में अच्छा रिकॉर्ड नहीं आया था अभी तक, जितने भी मैंने तामझाम किए थे। अब तो इसका पता नहीं कि क्या होगा फिलहाल। तो घर जाके देखते हैं इसका क्या फीडबैक है, फिर जाके मैं आपको अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो मैं आपको बताऊंगा कि मैंने क्या किया एक्चुअली इस माइक्रोफोन में। और मैं तो ये नहीं कहूँगा कि नॉइज़ पूरा कैंसिल हो चुका है, ठीक है। लेकिन आप इस प्रोसेस से शायद इस प्रॉब्लम का सलूशन कुछ हद तक आप निकाल सकते हो। तो पूरा डिपेंड कर रहा है, जब मैं घर जाके देखूंगा सुनूंगा कि कैसा साउंड का इसका फीडबैक आया है, उसके बाद ही मैं ये वीडियो पोस्ट करने वाला हूँ दोस्तों। तो ठंडा है बाहर में बहुत। ओके, तो ये जो भी मैं टेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों मैं अपने लिए और आप लोग के लिए भी कर रहा हूँ, क्योंकि आई होप एंड आई एम श्योर कि आप भी बहुत कोशिश कर रहे हैं एसजे कैम लेजेंड 6 का जो माइक्रोफोन है उसमें जितना भी नॉइज़ कैप्चर हो रहा है उससे छुटकारा पाने के लिए। तो ये मेरा एक छोटा सा कोशिश है मेरे लिए और आपके लिए। तो वीडियो अगर अच्छा लगे और ये अगर सक्सेसफुल रहा एक्सपेरिमेंट तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके देखो दोस्तों मैंने क्या है, ये जो माइक्रोफोन के ऊपर में एक स्पॉन्ज कवर है, ये तो पूरा एकदम छिदरा छिदरा हो गया। इसका यूज़ करना नहीं करना एक ही बात है, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। तो माइक्रोफोन में जो मैंने किया है ये देखिए, गौर से देखिएगा चीज़ क्या है। मैं थोड़ा फोकस कर लेता हूँ यहाँ पे। ओके, ये देखो जो ऊपर का जो पोर्ट है मैंने इसको खाली रखा है, यहाँ पे कुछ भी मैंने नहीं किया है। लेकिन नीचे में आप यहाँ पे गैप दिखोगे, ठीक है। यहाँ से आपको कॉइल्स नज़र आएंगे, अंदर में जो माइक का जो कॉइल है वो सब नज़र आएगा। उसको मैंने अच्छे से ग्लू स्टिक से हॉट ग्लू गन से अच्छे से इसको मैंने ब्लॉक कर दिया है, ठीक है। क्योंकि मैं काफ़ी जगह से इसको ब्लॉक करके देख रहा था कि कहाँ से ये साउंड का जो हवा का जो नॉइज़ है एकदम जैसे भर भर जैसे आवाज़ करता था, वो कहाँ से ज़्यादा आ रहा है। तो नीचे वाला जो पार्ट है यहाँ से सबसे ज़्यादा आ रहा है। तो नीचे पार्ट को मैंने टोटली यहाँ पे ब्लॉक कर दिया है। और इसको स्पॉन्ज को मैं यूज़ करूँ या ना करूँ, आप कर भी सकते हैं, करने से अच्छा ही है आफ्टर ऑल, ठीक है। डायरेक्ट मुंह का जो थ्रो जो है कि धक्का जो लगता है माइक के ऊपर वो लगता नहीं है स्पॉन्ज के लिए। मेरा ख़राब हो गया,
लेकिन आप यूज़ कर सकते हैं, मैं दूसरा परचेज़ कर लूँगा। तो ये जस्ट यूज़ करने से ही मेरा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। और एक चीज़ जो मैंने किया है, मेरे हेलमेट में सामने वाला जो वेंट एरिया जो है, ठीक है, यहाँ से हवा बहुत ज़्यादा सामने की तरफ आ रहा था। तो ये जस्ट मैंने एक प्रेडिक्शन किया कि वहाँ से भी हवा का एक धक्का आ रहा माइक के ऊपर, इसके ऊपर। तो यहाँ पे अंदर में एक कागज़ दे के मैंने उस एरिया को भी ब्लॉक कर दिया है जहाँ से हवा आने का प्रोविज़न मेरा वहाँ पे था। तो इसके लिए ऐसा भी नहीं कि मेरे हेलमेट में बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रहा है, ऐसा नहीं, सब कुछ ठीक ठाक है। तो अगर आपके हेलमेट में यहाँ पे ऐसा पॉइंट है हवा आने जाने का, अगर ऑन ऑफ का ऐसा कुछ अगर पॉइंट है तो उसको आप बंद रखिए। और बस इतना ही आपको करना है कि हॉट ग्लू गन से नीचे वाला पार्ट को आपको ब्लॉक करना है। और जो एक्शन कैमरा का जो वॉल्यूम सेटिंग है मैंने साथ में रखा है। यहाँ पे एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट बात बता दूँ आपको, वॉल्यूम अगर 1 पे रखते हैं या 10 पे रखते हैं, वॉल्यूम एक्चुअली करता क्या है, जो आसपास का जो सराउंडिंग साउंड है, ठीक है, उसको बस वो एम्पलीफाई करता है, ठीक है, नॉइज़ को कैंसिल नहीं करता। अब ये मत समझो कि वॉल्यूम को अगर 1 में रखोगे तो जो नॉइज़ का जो आवाज़ है या विंड का जो आवाज़ है उसको वो कम कर देगा, ठीक है। 10 में रखोगे तो उसको बूस्ट करेगा, 1 में रखोगे कि तो सब 1 में अगर रखते हो तो सब कुछ वही कैप्चर करेगा, लेकिन उसका एम्पलीट्यूड कम रहेगा, ठीक है। तो वॉल्यूम के साथ जो लेवल सेटिंग है उसके साथ नॉइज़ का लेवल सेटिंग में आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मैंने भी बहुत सारा कोशिश किया कि 1 में, 2 में, 3 में सेट करके देख रहा था, लेकिन कहीं से भी कोई उपाय नहीं आ रहा था। तो आई थिंक आज के डेट में ये सबसे अच्छा मेरा फीडबैक मुझे मिला है। बहुत लोग क्या करते हैं कि इसको निकाल के दूसरा माइक एक लगा देते हैं कम प्राइस का, जिसमें नॉइज़ बहुत कम कैप्चर होता है, वो भी एक सॉल्यूशन है। लेकिन यहाँ पे कोई भी तार काटने छाड़ने का कोई भी मैंने तामझाम नहीं किया, बस जो ओरिजिनल है वही है, नीचे बस मैंने इसको ब्लॉक कर दिया है। तो अगर आप एसजे कैम यूज़ कर रहे हैं, अगर आप ओनर है, तो आपको पता है कि कितना ख़राब साउंड है इसका। जब भी आप थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं, 20-30 स्पीड पकड़ने से ही बहुत हवा का नॉइज़ आने चालू हो जाता है। मैं गारंटी देके बोल सकता हूँ कि काफ़ी हद तक आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे जैसे मैंने 60-62 तक मेरा स्पीड उठा था, आई थिंक 70 भी अगर चला गया मेरा गाड़ी तो फिर भी वॉइस मेरा कैप्चर होता रहेगा। फ्रेंड्स, जो ग्लू गन मैंने यूज़ किया उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ग्लू गन ही यूज़ कीजिए, क्योंकि मैंने मास्किंग टेप या जो पीवीसी टेप होता है उसको भी डाल के नीचे देखा है, उससे काम नहीं बन रहा था। ग्लू गन एक ऐसा चीज़ है जिसमें आपको टोटली एयर टाइट उसको आप सील कर सकते हैं, बिल्कुल भी अंदर ना हवा जाएगा ना साउंड जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों। अगर किसी फ्रेंड को ये सजेस्ट आप करना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो का लिंक आप शेयर ज़रूर कीजिए, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बस आप ही के लिए वीडियो मैंने बनाया है और ख़ुद के लिए, जैसे मैंने पहले ही कहा, राइड करते करते। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑसम टेक राइडर एंड कीप वॉचिंग ऑसम टेक राइडर।